यूरोप में पब्स और डिस्कोस के अंदर काफ़ी ज़्यादा तेज म्यूजिक बजाया जाता था, जिसकी वजह से वहाँ पर ध्वनि प्रदूषण यानी कि साउंड पोल्यूशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा था। अब इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए वहाँ पर इसके लिए सख्त नियम बनाए गए। अब पब मालिकों को इन नियमों का पालन भी करना था, लेकिन डिस्को में बिना तेज म्यूजिक के मज़ा भी कैसे आता। तो पब मालिकों ने डिस्को का एक नया तरीका ही निकाल लिया। अब वे पब में वायरलेस हेडफोन्स को यूज़ कर रहे हैं, यानी कि अब जो भी पब में आता है उसे हेडफोन दिया जाता है और सभी हेडफोन्स में एक ही तरह का म्यूजिक बजता है। अब इससे क्या फ़ायदा हुआ? इससे तेज आवाज़ का मज़ा भी आया और साथ ही साथ साउंड पोल्यूशन को भी कंट्रोल कर लिया गया। इसे साइलेंट डिस्को भी कहते हैं, जो कि आपने ए दिल है मुश्किल मूवी में भी ज़रूर देखा होगा। गाइस, आपको ये इंटरेस्टिंग फैक्ट कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखेगा और ऐसे अमेजिंग वीडियोस के लिए शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक। मिलते हैं अगली वीडियो में।